हेलो दोस्तों, ये है टाटा मैजिक BS5। इसमें दिक्कत ये है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और इसमें ना तो चेक इंजन लाइट आ रही है और ना ही स्कैनर कनेक्ट हो रहा है। इसके हमने सारे फ्यूज वगैरह चेक किए, इसके फ्यूज बैटरी बॉक्स के पास होते। ये फ्यूज हमने देखे, ये बिल्कुल ठीक थे। ये जो येलो कलर के जो मेन फ्यूज हैं, हमने इसका ECM का कपलर देखा, उसमें वोल्टेज नहीं आ रही थी। तो हमने ECM की रिले चेंज कर दी। ये जो सेकंड नंबर वाली रिले डेंसो की ECM की रिले है और रिले डालने के बाद चेक इंजन लाइट आने लगी। तो करते हैं स्कैनर को कनेक्ट और फॉल्ट कोड को जो है हिस्ट्री में उसको क्लियर कर देते हैं। ये मैजिक सिस्टम सिलेक्शन, ECM, रीड फॉल्ट कोड, ये सारे टेम्परेरी है। इसको करते हैं क्लियर और गाड़ी को करके देखते हैं स्टार्ट। और ये होगी हमारी गाड़ी स्टार्ट। इसमें अब कोई फॉल्ट कोड नहीं है और एक्सीलेटर ले रही है। धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए।